वैसे तो कोरोना काल में कुछ ऐसे फूड्स हैं जिनका इस्तेमाल हमारे में जीवन बढ़ गया है। इनमें से एक है लहसुन गार्लिक। कोरोना काल में लोग लहसुन का इस्तेमाल ज्यादा करने लगे हैं। आपको पता होगा कि लहसुन खाने से शरीर की इम्यूनिटी बढ़ती है, लेकिन क्या आपको पता है कि लहसुन का जूस पीने से भी शरीर को कई तरह के फायदे हो सकते हैं। आइए आपको बताते हैं लहसुन का जूस पीने के फायदों के बारे में। तो दोस्तों, जानने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चले जानते हैं लहसुन के फायदे के बारे में। लहसुन के रुपए के कुछ बूंदों में अनार का जूस मिलाकर पीने से खांसी में आराम मिलता है और ये जल्दी ठीक हो जाती है। लहसुन के जूस को शहद और पानी में मिलाकर पीने से अस्थमा रोगियों को काफी फायदा मिलता है, साथ ही इम्यूनिटी भी बढ़ती है। गले में खराश या खिचखिच होने पर लहसुन के जूस को गर्म पानी में मिलाकर गरारा करने से काफी राहत मिलती है। जिन लोगों को डैंड्रफ और झड़ते बालों की समस्या होती है वे लहसुन के जूस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए लहसुन के जूस को बालों और स्कैल्प पर लगाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें और फिर शैम्पू से बालों को साफ कर लें। लहसुन का जूस पिंपल्स पर लगाने से इस समस्या से छुटकारा पाया जा सकता है। इसे पिंपल्स पर लगाकर धोने से काफी फायदा मिलता है। महिलाओं के हार्मोन्स के गड़बड़ी की वजह से होने वाले रोगों में भी लहसुन का जूस काफी मददगार साबित होता है। शरीर में बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में भी लहसुन का जूस फायदा पहुंचाता है। इसके इस्तेमाल से हार्ट संबंधी बीमारियों का खतरा कम होता है। लहसुन का जूस खाने के बाद ही पीना चाहिए। लहसुन को स्किन पर ज्यादा देर लगाकर नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि इसका नुकसान भी हो सकता है। इसके अलावा बहुत पुरान लहसुन का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लहसुन की तासीर गर्म होती है, ऐसे में एक साथ ज्यादा लहसुन न खाएं।